बंधुगण थंडा काश एवं कफ हेबा एक सामान्य कथा अटे किंतु आजिकाली खराब जलवायु जोगु आमे बहुत शीघ्र यही समस्या पड़ जाऊँ। बारंबार औषध खाइबा परे मध्य जदि आपणक थंडा काश एवं कफ दूर हेउना तेबे आजिर एही उपचार आपणक पई सेथिपई एही भिडियोटी को शेष जाए निहाती देखंतु कारण यह पुराणारू पुराणा थंडा काश एवं कफ भली समस्या दूर करिया पई बहुत लाभदायक अटे। तेबे चलंतु जानिबा एहाकु आपण केमिति बनेबे एवं एहार प्रयोग केमिति करिबे। किंतु तापर मैं आपण मानन कहि रखिबे जदि आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करना तेबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक करी हम चैनल को सब्सक्राइब करनियंतु एवं पाखते नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाती क्लिक करंतु। एहा द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करबे ता नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रे बहुत किछि सिखणे जिंस आपण माने सिखिबा को पाइबे। एहाकु बनेया पई प्रथमे आपण एक पात्र रे 2 कप पानी नियंतु एवं एहाकु गैस रे बसांतु। एबे आपण को आवश्यक 1 चम्मच जीरा। थंडा भली समस्या पाई जीरा बहुत लाभदायक अटे एवं साथी रे एहा आपण को मुंड बिंधा एवं बंद नाक को खोलिया पाई बहुत लाभदायक अटे। आपण एही पानी रे 1 चम्मच जीरा पकांतु। एहाकु सेते पर्यंत फुटांतु जेते पर्यंत एही पानी मरी मरी आधा ग्लास न रही जिवो। आधा ग्लास होई गला परे आपण जीरा को छानी ताहार पानी को अलगा करि नियंतु। एबे आपण को आवश्यक तुलसी पत्र। तुलसी पत्र रे 100 रु अधिक औषधीय गुण मिलता है। यह थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिया पई बहुत अधिक लाभदायक अटे। आपण एथिपाई 7 रु 8 टी तुलसी पत्र नियंतु। एबे आमे पूर्वरु प्रस्तुत करी रखिथिबा पानी को पुणी थरे फुटेइबा एवं एथिरे तुलसी पत्र को भल भाबे धोई पकेई देबा। एबे आपण को आवश्यक अदा। अदा आम शरीर रु थंडा काढी थाए एवं शरीर को गरम करि थाए जहाद्वारा आमको थंडा काश भली समस्या बंचिया पाई सहज होता है। आपण प्रथमे अदा को स्लाइस कर दिंतु एवं 1 चम्मच अदा एही पानी रे मिसांतु। एबे आमे एहाकू धीमा आंच रे गरम हेबा को छाड़ी देबा। 3 मिनिट पर्यंत एही पानी को भलो भाबे फुटांतु। तापरे एही पानी को 1 कप को छाणी नियंतु। एबे आपण एथिरे 1 चम्मच महू मिसांतु। थंडा जोगु आम गळारे जो संक्रमण हो जाए सेथिरु महू आम गळा को रक्षा करिथाय। ध्यान रखिबे जेबे एही पानी गरम थिबो सेते बेले आपण महू मिसांतु जेमिति महू भलो भाबे पानी रे मिसी जिवो। एबे जानंतु आपण एहार सेवन केमिति करिवे। एहाकु बनेई आपण दिन रे केबे भी सेवन करि परिबे किंतु जदि आपण एहार सेवन सकाळु करिवे तेबे एहा आपणक पय अधिक लाभदायक हेबो। आपण एहार सेवन करिया पूर्वरु ध्यान रखिबाकू हेबो कि आपण एहार सेवन रे 1 घंटा पूर्वरु एवं 1 घंटा पर पर्यंत किछि खाइबे नाही। आपण एहाकू दिन रे केवल थरे सेवन करिबाकू हेबो। जदि आपनकू बंद नाकर समस्या अछि एवं निश्वास नेबारे समस्या हेउछि तेबे आपण 3 ग्लास पानी रे 1 चम्मच जीरा एवं 5 टी लवंग पकई फुटांतु। जेबे सही पानी फुटी अधा होई जिवो तेबे आपण सही पानी को छानी ताहार बांफ नियंतु। यह करिबा द्वारा आपनक बंद नाक बहुत शीघ्र खुली जाए। तेबे डेरी न करी जदि आपनकू थंडा भली समस्या अछि तेबे आज ही एहाकू बनै सेवन करंतु। जदि वीडियोटी टिके भल लागथाय तेबे गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार वीडियो देखा पे हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पई एतिकी पुणी देखाबो को नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।